मैं आमर श्रीजुक्त आशीष कुमार सिंह को एक्साइज कमिश्नर को निर्देश क्रमे आमर बरगढ़ डिस्ट्रिक्ट सुप्रिटेडेंट सर प्रदीप कुमार पट्टनायक निर्देश में गर्भना ग्राम आम पेट्रोलिंग करथुवा समय हठात एक खबर पाइलु जे गर्भना ग्राम जड़े व्यक्ति जार ना हूँ शरत चंद्र आचार्य तांको घरे बहु मात्रा रे कफ सिरप गच्छित अच्छी कहीकि ता घर को आम अतर्कित चढ़ऊ कर पाखर 890 गोटी कफ सिरप जबत करागला तार आनुमानिक मूल्य हवा 1,60,000 हम से कौटू आसूला से तो डिस्क्लोज करना बाकी एवं जहाँ तार इन्वेस्टिगेशन रे जना पड़ुछि कि से आखपाख अंचल रे व्यवसाय करथला कहीकि आ बाकी सब इन्वेस्टिगेशन पर जना पड़िबो एक कफ सिरप खाली जबत कराई 890 गोटी बोतल 21 को गिरफ्त कराई कोर्ट फॉरवर्ड कर।